आज विदिशा में 1 घंटे हुई जमकर बारिश के कारण विदिशा सांची मेन रोड पर सड़क पर पानी भर गया, जिससे पैदल चलने वालों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। 1 घंटे की बारिश ने नगरपालिका की पोल खोल दी। फोटो बना ला। भाई को ले लो तो मैंने फिर चलो और इससे ले लो।